براہ راست شو فضل ربی میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، وہ مہربان ہے، وہ ہمارے لیے فکر کرتا ہے، ہمیں سکھاتا رہتا ہے، مواقع فراہم کرتا رہتا ہے تاکہ ہم اس مقصد سے واقف ہو سکیں جو ہماری زندگی کا اور اس دنیا میں ہے۔ کیونکہ خدا کا بندہ سلیمان اپنی تحریروں میں بیان کرتا ہے کہ کوئی بھی کام جو اس کائنات میں ہو رہا ہے اس کے پیچھے خدا کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ اس مقصد کو سمجھنا، جاننا، واقفیت حاصل کرنا اور وہ کس طرح سے پورا ہوگا اس کو جاننا، یہ ہمارا فرض ہے۔ خدا کے بندے جب خدا کے کلام کو ہم تک پہنچاتے ہیں تو خدا کے کلام میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ تمہاری راہیں میری راہیں نہیں، تمہارے خیال میرے خیال نہیں۔ تو خدا کی راہیں اور خدا کے خیالات ہمیں کہاں ملتے ہیں؟ اس کے کلام کی روشنی میں ہم وہ مقاصد جو ہماری زندگی کے لیے اور اس کائنات میں رب العزت نے، ہمارے خالق خدا نے رکھے ہیں، ان کو جاننا ہم سب کا فرض ہے اور سوالات اور جوابات اس کا ایک طریقہ ہے کہ ہم سیکھتے ہیں۔ خدا تعالیٰ جب انسانوں کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے تو وہ بھی انسانوں سے سوالات پوچھتا تھا کہ آؤ باہم حجت کریں، یسایہ یہ لکھتے ہیں۔ اور پھر دیگر کتب میں بھی ہم دیکھتے ہیں خدا یہ کہتا ہے کہ تم کیوں مرو گے، سوال ہے، میرے پاس آؤ۔ اسی طرح سے انبیاء کرام کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں صحابہ ان سے سوالات پوچھتے تھے، مثال کے طور پر دنیا کا آخر کب ہوگا، ہم ایمان کو کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ اور انبیاء کرام جب سوالات ان کو درپیش ہوتے تھے وہ بھی خدا تعالیٰ کے حضور میں آ کر پوچھتے تھے کہ اگر یہ تباہی یا بربادی آ رہی ہے یا ہم مشکلات کا شکار ہیں تو اے خدا آپ ہم پر باتوں کو کھولیے تاکہ ہم اپنے رویوں کی درستگی کر سکیں، اپنی تعلیمات اگر ہم نے کچھ آمیزش کی ہے تو تصحیح کر سکیں، آپ کی راہ پر آ سکیں۔ تو سوالات اور جوابات ایک طریقہ ہے سیکھنے کا۔ اور ہمارے فیس بک پر ایک ہمارے لکھنے والے ہیں، ان کا نام محمد عمر، انہوں نے ایک سوال ہم سے پوچھا تھا کہ کہیں بھی یسوع مسیح اور ان کے شاگردوں نے یہ نہیں کہا کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں؟ تو انہوں نے جو سوال پوچھا تھا، سلائیڈ دکھا دیجئے، سوال ان کا یہ تھا کہ ایگزیکٹلی یہ جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ سینٹ پال جو تھے انہوں نے مسیحی مذہب کو تبدیل کر دیا ہے اور انہوں نے جو 10 احکام تھے ان کو بھی پس پشت ڈال دیا ہے اور انہوں نے ٹرینٹی کا تصور جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور یسوع مسیح نے اور شاگردوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں، اور یہ جو ساری اختراع ہے یہ ایک بیمار شدہ ذہن جو کہ سینٹ پال کا ہے، اس نے ہائی جیک کیا ہے، اس نے اپنی طرف چیزوں کو کھینچ لیا ہے۔ تو یہ انگلش میں انہوں نے سوال کیا تھا، میں نے اردو میں آپ کو بتایا ہے۔ اب جب بھی کوئی شخص سوال کرتا ہے تو ضرور ہے کہ پہلے تو وہ دیکھے، سلائڈ ذرا دوبارہ دکھائیے تاکہ میں یہ بات، اگر محمد عمر صاحب دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کہا تھا سینٹ پال واز دا پرسن ہو چینج دا ریلیجن ٹوٹلی، پہلا جو سوال ہے۔ تو محمد عمر صاحب آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جو مذہب ٹوٹلی چینج ہوا ہے، آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے، سوال اٹھایا ہے، تو پھر ضرور ہے آپ ہمیں یہ بھی بتائیے کہ کون کون سی بات چینج کی گئی ہے مذہب میں، تو یہ آپ ضرور ہمیں مطلع کیجئے تاکہ ہمیں بھی پتہ ہو اگر مسیحی جو مذہب ہے بدل دیا ہے، آپ نے یہ کلیم کیا ہے ہو چینجڈ دا ریلیجن ٹوٹلی، تو آپ بتائیے کہاں کہاں کیا کیا تبدیلی آئی تاکہ آپ کا دعویٰ جو ہے اس کی تصدیق ثبوتوں کے ساتھ ہو سکے۔ پھر ہی ابینڈنڈ دا 10 کمانڈمنٹس اینڈ انٹروڈیوسڈ ٹرینٹی، جیزس اینڈ ہز ڈسائپلز نیور کلیمڈ دیٹ ہی از آ سن آف گاڈ، تو کہاں انہوں نے 10 احکام
का इनकार किया, 10 अहकाम को तब्दील किया, उनको छोड़ दिया, और फिर जो तसलीस है किस तरह से उन्होंने चेंज कर दी, तो ये भी आप हमें ज़रूर बताइए उमर साहब, हम शुक्रगुजार होंगे। फिर आपने कहा दे नेवर प्रेजेंटेड ट्रिनिटी एज वेल, दीज आर ऑल द प्रोडक्ट्स ऑफ अ सिक माइंड नेम्ड एज सेंट पॉल हु हाईजैक्ड क्रिश्चियनिटी। तो अब आप कह रहे हैं कि उनके जहन की इख्तरा है, तो आप ये बताइए फिर, सबूत दीजिए कि किस किस तरह से ये है। और आपने ये फरमाया कि कभी भी उन्होंने क्लेम नहीं किया, ना शागिर्दों ने और ना यीशु मसीह ने। तो आप अगर उमर साहब थोड़ी सी आप कोशिश करते और अनाजील का मुतालिया कर लेते, तो फिर आपको ये जो बात आपने लिखी है शायद लिखने की ज़रूरत पेश ना आती। लेकिन चूंकि आपने सवाल उठाया है, तो हमारा फ़र्ज है कि हम आपको जवाब अपनी ज़ाती राय नहीं या उलमा की राय नहीं, बल्कि बाइबल मुकद्दस से इसका जवाब दें। तो हमने दो शो इस पर पहले किए थे, जिनमें पस मंज़र बयान किया गया था कि आज के दौर में 2016 गुजरा है, 17 है, कि एक शख्स ये कह रहा है कि चीज़ें बदल गई हैं, तो उसको जिस दौर में ये कुतुब लिखी गई, पस मंज़र पहले दो जो शो हैं उनमें हमने आप तमाम अहबाब के सामने रखा था, उस दौर में जो हुकूमत थी वो रोमी थी, जब मसीह खुदामंद और शागिर्द इस ज़मीन पर थे, और रोमी हुकूमत का जो मज़हब था वो बुत परस्ती था, इंसान परस्ती था, वो अपने एम्परर्स बादशाहों की परस्तश भी करते थे, और दीगर हर तरह की तालीमात उस दौर में जब रोमी सल्तनत थी पाई जाती थी, ये रोमियों का मज़हब था जिसकी बात हमने की थी मुख्तसर तौर पर पहले प्रोग्राम्स में। उसके बाद दूसरी बात जो हमने पेश की थी आपके सामने पस मंज़र के ताल्लुक से, वो ये था कि उस वक्त यूनानी फ़लसफ़ा और अदब और यूनानी अध्ययन कि मुख्तलिफ शक्लें बुत परस्ती की सूरत में, तालीमात की सूरत में मौजूद थी जब ये बात की जा रही थी। और उसके साथ हमने देखा था पस मंज़र के ताल्लुक से कि यहूदी मज़हब को मानने वाले लोग भी मौजूद थे, उनके यहाँ तसव्वुर खुदा किस तरह से था, तसव्वुर बेटा किस तरह से था। तो हमने पहले दो शोज़ में इन बातों को आपके सामने रखा है कि आज का एक शख्स किस तरह से समझे, अगर वो अपनी अकल के मुताबिक आज के दौर में समझना चाहता है तो उसकी मर्ज़ी है, फिर वो अगर नहीं समझना चाहता तो उसकी मर्ज़ी है, वो जो कुछ मर्ज़ी समझता रहे। लेकिन अगर कोई शख्स तालिबे इल्म है, सीखना चाहता है, तो जिस तरह से तालीमात हैं उस तरह से फिर तालीमात को हमें लेकर चलना पड़ेगा। और अगर कोई शख्स किसी तरह से भी ये समझता है कि जो बातें हमने पेश की हैं वो हकायक पर मबनी नहीं हैं, वो इल्मे इलाही की जो तरतीब है उससे हटकर हैं, तो मैं अक्सर ये बहुत हम्बली हलीमी से गुजारिश करता रहता हूं कि आप हमें ईमेल कीजिए, एसएमएस कीजिए या कॉल कीजिए, तो हम कोशिश करेंगे कि बातें जिस तरह से हैं कलाम की रोशनी में आपके सामने पेश करते चले जाएं। और आज फिर इसी बात को कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, आपने कहा, शागिर्दों ने कहा, इस पर हम बात कर रहे हैं। तो जहाँ से हमने सिलसिला कुछ ख़त्म किया था, पहली बातें थी किस तरह से यूनानी समझते थे और उस दौर में यहूदी समझते थे, ये बातें हो चुकी थी। अगर तो फिर एक और स्लाइड हम दिखाते हैं कि खुदा के कलाम में जो खुदा जिन लोगों से मोहब्बत करता था उनको भी बेटा पुकारा गया है। और अगर आप इसके लिए, मैं रेफरेंस से बात करता हूं, इसलिए मैं शुरू से बता देना चाहता हूं तमाम अहबाब को, जो भी इस शो में कॉल करना चाहें रेफरेंस के साथ बात करें, कुतुब की रोशनी में बात करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, चूंकि मेरे पास कुतुब होती हैं और मैं हवाला जात के साथ बात करता हूं। तो मेरी ये दरख्वास्त रहती है तमाम अहबाब से कि आप ज़रूर हवाला जात के साथ बात कीजिए, और इस तरह से हम सीखते रहते हैं उन बातों को जो खुदा ने हम तक पहुँचाई हैं। जब इसराइल अभी बच्चा ही था, मैंने उससे मोहब्बत रखी और अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। अब ये पेशनगोई है होशिया की किताब में कि किस तरह से मसाया मिस्र से बुलाया गया, तो यहाँ पर लफ्ज़ बेटा जो है वो इस्तेमाल हुआ है। तो यहूदी
जो जहन है यहूदी उलमा जो है, यहूदी तालीम जो है, उसमें ये तालीम हमने पहले शोज़ में बताया था कि खुदा के बेटे किस तरह से पुकारा गया है, क्या मतलब है। तो आज हम ये भी देखेंगे कि बर्रे सगीर में और उस दौर का जो अरब का मुआशरा था या अरब जो कदीम अदियान थे अरब में और जो कदीम अदियान की रसूमात थी अरब में, वो किस तरह से थी और बर्रे सगीर में किस तरह से लफ्ज़ बेटे का मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल होता रहा था, हो रहा है और जब तक दुनिया है होता रहेगा। तो आइए हम देखते हैं अरब और बड़े सगीर में इस्तेमाल होने वाले जो अल्फाज हैं, अल्लाह ताला की औलाद का जिक्र जिनमें पाया जाता है। तो आइए हम पहले देखते हैं सूरह अल इनाम है और यहाँ पर अगर आप देखें इसकी 100वीं आयत है और यहाँ पर अगर आप इस पस मंज़र को देखेंगे जब हम अरब की बात करेंगे तो ये याद रखिए ये जितने भी सूरतें हैं और इनकी आयात आपके सामने पेश की जाएंगी, जो हमारे मुसलमान बहन भाई हैं वो इसको कहते हैं शान नज़ूल क्या है, और जो दीगर उलमा हैं दीगर इल्हामी अध्ययन को मानने वाले वो कहते हैं जी इन आयात का जो उतरी हैं पस मंज़र क्या है, पस मंज़र क्या है, वजह क्या थी इन आयात की। तो ये याद रखिए कि ये जो अरब की जब हम बात कर रहे हैं तो उस दौर में जो मजहब का मरकज था उसको काबा कहा जाता था। उस दौर में जब ये आयात उतरी हैं, कौन से लोग थे, किन वजूहात की बिना पर ये आयात उतरी हैं, पस मंज़र क्या है, शान नज़ूल क्या है, तो वहाँ पर जो मरकज़ है वो काबा है। और तमाम सीरत की कुतुब में और दीगर जो इस्लामी तवारीख की कुतुब हैं उनमें ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि जो मजहब का मरकज़ था उस वक्त तमाम कबाइल का उसको काबा कहा जाता था और उसमें 360 बुत थे और जितने कबाइल वहाँ पर मौजूद थे उन तमाम कबाइल के अपने अपने खुदा थे, बुत थे, देवी देवता थे। और यहाँ पर हम देखते हैं कि तमाम जो देवी देवता थे उन्हीं देवी देवताओं में एक तसव्वुर खुदा ताला का भी पाया जाता था, अल्लाह ताला का भी पाया जाता था। तो आइए हम देखते हैं जब बेटे की बात की जा रही है उस वक्त किस तरह से लोग इस तसव्वुर को समझते थे और फिर बर्रे सगीर में और आखिर में मसीह और उसके शागिर्दों ने। तो यहाँ पर वाज़े लिखा है अल्लाह के हक में बेटे और बेटियाँ बिला सनद तराश रखी हैं। मैं पूरी वर्स नहीं पढ़ूंगा, जो रेड है लेटर्स हमारे सामने हैं, बेटे और बेटियाँ और लोगों ने शयातीन को अल्लाह ताला का शरीक करार दे रखा है। अब यहाँ पर देखिए लोगों ने शयातीन की बात की गई है, किसी नबी या पैगंबर की बात नहीं की गई यहाँ पर, यह है लोगों ने शयातीन, तो जो शैतान की परस्तश करने वाले हैं उनसे मुखातब हैं। और ये जितना मरकज जो है वो आप पढ़ सकते हैं उस वक्त लोगों का कौन सा था। आइए आगे चलते हैं, सूरह अल-नहल है और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए लड़कियां मुकरर करते हैं और अपने लिए वो जो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक हो। इस आयत में भी हम देखते हैं लड़कियों का जिक्र है और जैसा मैंने पहले अर्ज किया था कि ये जो तमाम तसव्वुरात हैं देवी देवताओं के, पहले शो में हमने देखा था कि देवी देवता आपस में मलाप करते और उनसे जो औलाद पैदा होती फिर उनको वो देवी देवताओं के लड़के या लड़कियां फरजंद या बेटियां कहते थे। तो ये बात मैं चाहता हूं कि तमाम लोग जो एतराज़ करने वाले हैं उन पर भी वाज़े होती चली जाए। अब फिर ये आयत है सूरह अल-नजम से है 21वीं आयत, क्या तुम्हारे लिए लड़के और अल्लाह के लिए लड़कियां हैं, लफ्ज़ अल्लाह यहां पर इस्तेमाल आया है। अब फिर देख लीजिए ये सूरह अल-बकरा है और ये कहते हैं कि अल्लाह की औलाद है, अब यहां पर फिर औलाद का जिक्र है जिसमें लड़कियां और लड़के शामिल हैं। एक आयत और देख लेते हैं, ये सूरह यूनस है और वो कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है, अब यहाँ पर ये तमाम और दीगर भी बहुत सी आयात हैं। एक और आयत देख लेते हैं, ये बहुत अहम आयत है और 33वीं सूरत है और 40वीं आयत है और ये देखिए यहाँ पर भी एक बहुत अहम बात की गई है और मैं समझता हूँ कि जो लोग भी मुख्तलिफ अध्ययन पर एतराज़ात करते हैं वो ज़रूर
इस आयत को भी पढ़ें और इस आयत का जब आप पस मंज़र देखेंगे तो इस्लाम की जलीलुल कद्र हस्ती, इस्लाम के आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम, आपके सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम के ग़ुलाम थे और उनको आपने बेटा बनाया हुआ था। तो ये पस मंज़र है, आयत आपके सामने है। लोगों, तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम नहीं, लेकिन आप अल्लाह ताला के रसूल हैं और तमाम नबियों के ख़त्म करने वाले, और अल्लाह ताला हर चीज़ का बखूबी जानने वाला है। लोगों, तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम नहीं। तो यहाँ पर बाप लिखा गया है, अरबी में भी मौजूद है। तो अभी हम आ जाते हैं अरब और बर्रे सगीर में, अल्लाह ताला की औलाद का जिक्र। तो मोहम्मद उमर साहब आपके सामने अरब का पस मंज़र रखा है, अल्लाह के बेटे, अल्लाह की बेटियां। तो तसव्वुर लोगों के जहन में देवी देवताओं के औलाद होती है। अब बड़े सगीर में आप रहते हैं तो यहाँ पर किस तरह से तसव्वुर बेटा मौजूद है तमाम मुआशरों में। तमाम मज़ाहब के लोग बड़े सगीर में बसते हैं, कल्चर तहजीब एक है। तो आइए थोड़ी देर के लिए गौर कर लेते हैं। हज के मौका पर अगर आप उर्दू के अखबारात पढ़ें तो लिखा जाता है, लाखों फर्जंदाने तौहीद ने हज अदा किया। अब जब आप लाखों फर्जंदाने तौहीद लिखते हैं, फर्जंदाने तौहीद, वहदनियत, तो यहां पर क्या आप मियां बीवी का ताल्लुक जो है उसको यहां पर लागू करते हैं? मादरे मिल्लत मतलब है कौम की मां। तो क्या आप जब मादरे मिल्लत लिखते हैं, कौम की मां, एक शख्स की नहीं पूरी कौम की मां, तो क्या आप इसमें मियां बीवी वाला जिनसी ताल्लुक क्या इसको लागू करते हैं? दुख्तरे मशरिक, मशरिक मगरिब, शमाल जनूब, तो मशरिक की जो सम्मत है, मशरिक की बेटी, मशरिक में रहने वालों की बेटी, मतलब तो यही होगा। लेकिन क्या आप जब दुख्तरे मशरिक कहते हैं तो क्या इसमें मियां बीवी के मिलाप को लागू करते हैं कि यही मतलब है? अता तुर्क, तुर्कों का बाप, तमाम तुर्कों का बाप, तो क्या आप इसमें मियां बीवी के ताल्लुक से जो औलाद पैदा होती है उसको लागू करते हैं? इब्ने शहरा, सफर का बेटा, क्या आप इसमें मियां बीवी का ताल्लुक जो है उससे जो औलाद पैदा होती है वही तसव्वुर पेश करते हैं? मोहतरम, ले पालक बेटा, जो लेकर पाला हो, जो किसी की औलाद हो, किसी मर्द और औरत के मिलाप से औलाद पैदा हुई है और किसी शख्स ने उनसे ले लिया है, ले पालक, तो क्या इस ले पालक के तसव्वुर में आप कोई ऐसा रिश्ता लागू करते हैं? मुंह बोला बेटा भी है, किसी को कह देते हैं ये मेरा बेटा है या ये मेरी बेटी है, तो क्या उसके लिए भी आप यही कुलिया लगाते हैं? दामाद को भी बेटा कहा जाता है, उस्ताद अपने शागिर्द को भी बेटा कहते हैं। फिर बहुत से मुआशरों में, मुख्तलिफ मकतब फिक्र में रूहानी बेटा भी कहा जाता है। तो हमने आप तमाम अहबाब के सामने
और ख़ास तौर पर जो मेरे मुसलमान बहन भाई देख रहे हैं और हमारे मोहतरम मोहम्मद उमर साहब की तरफ, वो इस बात पर बाजिद हैं कि जैसे वो समझते हैं कि अल्लाह की बीवी, अल्लाह ने बीवी से मिलाप किया फिर यीशु मसीह पैदा हुए, और आप तमाम अहबाब ये भी चाहते हैं कि हम जो आप कह रहे हैं वही माने, तो मेरी नहायत हलीमी से दरख्वास्त है कि ये जो तमाम हकायक हमने तारीख से आप तमाम अहबाब के सामने रखे हैं, फिर बड़े सगीर और अरब की जो तारीख और जिन जिन मानों में इस्तेमाल होते हैं, मुख्तसर तौर पर आप तमाम अहबाब के सामने रखे हैं, शायद किसी के दिल में उतर जाए कोई बात। और अगर आप इसी तरह से समझना चाहते हैं कि अल्लाह की बीवी है, अल्लाह ने किसी से ताल्लुक कायम किया है, तो फिर आपकी जहनियत में और वो जो बुत परस्त मुआशरे थे, वो जो देवी देवताओं को मानने वाले तस्वुरात थे, आप तो उस ग्रोह में चले गए, क्योंकि वो ग्रोह ये मानते हैं, आयात मैंने आपके सामने रखी कि अल्लाह की बेटियां हैं, अल्लाह का बेटा है और एक नहीं कई बेटियां, और फिर इसी तरह से कई बेटे, और फिर मैंने हज के मौके पर आपके सामने रखा लाखों फर्जंदाने, तो ही पढ़ लीजिए यह बात रोजे रोशन की तरह आया है। और अगर फिर भी कोई नजरें चुराना चाहता है, फिर भी कोई इनकारी है और फिर यही कहता रहे जी आप जो मसीही हैं आप कहते हैं जी, भाई हम नहीं कहते, जो कुछ कलाम कहता है हम वो मानते और वही कहते हैं और वही बातें हम आपके सामने रख रहे हैं। और अभी हम देखेंगे इसके बाद कि कहां पर यीशु मसीह और शागिर्दों ने कहा, और यहां पर मैं दो अल्फाज आप तमाम अहबाब के सामने रखना चाहता हूं। जैसे कि अक्सर लोग ये कहते हैं जी अगर आपने इस्लाम को समझना है तो फिर आपको अरबी सीखना चाहिए, कुरान को समझने के लिए अरबी आना बहुत ज़रूरी है, और ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि असल ज़ुबानें अगर आप सीखेंगे तो आप मौसर तौर से वाकफियत हासिल कर सकेंगे। इसी तरह से अगर दीगर जो कुतुब हैं मुख्तलिफ ज़ुबानों में, तो अगर कोई शख्स उस ज़ुबान को सीखता है तो वो ज्यादा बेहतर तौर से चीजों को समझेगा। तो यहां पर मैं दो अल्फाज जो नए अहदनामा में बेटे के लिए इस्तेमाल हुए हैं वो आप तमाम अहबाब की नजर करना चाहता हूं, ताकि जब आप इन हवाला जात को देखें तो आप पर बातें खुल जाएं। बाइबल की जो जुबान है वो यूनानी, अबरानी और आरामी है, और मैं यहां पर बड़ी हलीमी के साथ एक दरख्वास्त करना चाहता हूं तमाम अहबाब से, जितने भी इल्हामी या गैर इल्हामी कुतुब हैं उन तमाम के अक्सर तराजम जो हैं मुख्तलिफ जुबानों में हो चुके हैं और होते भी रहते हैं। तो एक तो असल जुबान है, जैसे आप मैंने अर्ज किया बाइबल की यूनानी, अबरानी और आरामी, जो हम तक मालूमात पहुंची उनकी रोशनी में। हमारे मुसलमान बहन भाई कहते हैं कुरान अरबी में, और अगर आप ग्रंथ साहब की बात करें, गीता की, रामायण की बात करें, तो हम इंडिया की जो जुबानें हैं गुरमुखी और शाहमुखी, पंजाबी के लिए दो जुबान के लिए अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, गुरमुखी में है ग्रंथ साहब, और इसी तरह अगर हम रामायण की, गीता की बात करें तो वो हिंदुस्तानी जुबानों में है। अब मैं यहां पर जो बात आप तमाम अहबाब की नजर करना चाहता हूं, खुदारा इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा और तहकीक कीजिएगा कि तमाम कुतुब के तराजम मुख्तलिफ जुबानों में हो चुके हैं। तो अगर आप तर्जमा पढ़ते हैं और फर्ज करें जिस तरह से कुरान का तर्जमा है,
मौलाना अशरफ थानवी, मौलाना फतेह मोहम्मद जलंधरी, इसके अलावा दीगर लंबी लिस्ट है। मुख्तलिफ उर्दू के तराजम की बात कर रहा हूं। तो जब आप मौलाना अशरफ थानवी का या फतेह मोहम्मद जलंधरी का तर्जमा पढ़ते हैं तो ये उन्होंने तर्जमे किए हुए आप तर्जमा पढ़ रहे हैं। और मैं आपको आज दावत देता हूं, तमाम जो उलमा हैं और तमाम जो मदरसों में बैठे हुए या दीगर तालिबे इल्म हैं, आप दोनों के तराजम पढ़िए। उर्दू में भी आपको दोनों के तराजम में मुख्तलिफ अल्फाज और जुमले उर्दू की तरतीब से मिलेंगे। चूंकि मेरे पास तो मौजूद है, मैं आपको दिखा भी देता हूं। ये चूंकि मैं तो पढ़ता हूं, ये मौलाना अशरफ थानवी उनका तर्जमा है और मैं आपको दिखा भी देता हूं जनाब। यह है मुकदमा अल कुरानुल हकीम और ये फरीद बुक डिपो 442 बाजार मटियाला महल दिल्ली 2 से शाया हुआ है और ये अशरफ थानवी मौलाना उनका तर्जमा है। इसके साथ ये मैं आपको दिखा रहा हूं अल कुरानुल हकीम, ये मौलाना फतेह मोहम्मद जलंधरी का है, ये देख लीजिए। अब मेरी दरख्वास्त है आप तमाम अहबाब से कि मैं यहां पर नहीं बताऊंगा, वक्त थोड़ा होता है हमारे पास, लेकिन आप उर्दू का ही तर्जमा पढ़िए। अब जुमले और अल्फाज मुख्तलिफ हैं, तो अगर कोई गैर मुस्लिम या कोई मुस्लिम भी अगर कहे जनाब ये तो फर्क है, जो तराजम हैं जुमले फर्क हैं, अल्फाज फर्क हैं, और फिर वो अपनी राय देना शुरू कर दे, तो ये तो हकीकत के मुनाफी बात होगी। इसलिए चूंकि दोनों अहबाब ने उर्दू इस्तेमाल की है और उन्होंने अपनी दानिश और अक्ल के मुताबिक पूरी कोशिश की है कि वो जस्टिफाई करें, वो जो असल जुबान है उसके करीब तर तर्जमा करें, तो ये दोनों तराजम मौजूद हैं। फिर दिखा रहा हूं मौलाना फतेह मोहम्मद जलंधरी और मौलाना अशरफ थानवी, आप इन दोनों को पढ़िए तो आपको जो जुमले हैं और जो अल्फाज हैं उर्दू के वो मुख्तलिफ मिलेंगे। और अब उस पर कोई राय कायम करे जो कि सदाकत के मुनाफी हो तो फिर मैं समझता हूं कि ये ज्यादती होगी। इसी तरह से बाइबल के तराजम हैं, मुख्तलिफ उलमा ने तराजम किए हैं। अब उसमें जब तर्जमा किया जाता है तो आप इन दोनों तराजम की रोशनी में देखिएगा जुमले या अल्फाज तर्जमे के असल जुबान के नहीं। यहां पर यह बात याद रखिए, अगर असल जुबान को बदला जाएगा तो फिर तब्दीली है, और अगर तराजम में अल्फाज और जुमले फर्क हैं लेकिन मतलब और मफहूम एक है तो फिर फैसला करना हमारा काम है कि हम किसी तरह से ज्यादती ना करें किसी भी किताब के साथ, बल्कि हकायक पर मबनी जो सच्चाइयां हैं उनको अपनाना हमारा काम है। तो जो लोग कहते रहते हैं जी बाइबल के मुख्तलिफ तराजम हैं, तो भाई हर किताब के तर्जमे हैं, आप पढ़ लीजिए, मैंने मिसाल आपके सामने रख दी है, तो आप खुद पढ़िए और फिर देखिए। आप खुद मुनसिफ हों तो मेरा ख्याल है इससे बहुत सी कबाहतों से हम बच सकते हैं और हम बेहतर तौर से इन कुतुब में जो पैगाम है उसको ले सकते हैं। अब हम देखते हैं जो सवाल था कि कहां यीशु मसीह ने फरमाया या शागिर्दों ने कहा कि वो खुदा के बेटे हैं, तो जो मैंने दो अल्फाज पहले मैं आपको बता देता हूं यूनानी के बेटे के लिए जो इस्तेमाल हुए हैं, जो पहला लफ्ज है उसके स्पेलिंग आपको बता देता हूं, H U I O S,
और दूसरा जो है वो है TEKNON। अब प्रोनाउंसिएशन में मैं बहुत कमजोर हूं। अब ये जो दो अल्फाज हैं यूनानी के इस्तेमाल हुए हैं, एक का मतलब है सुलभ से पैदा होना, मियां बीवी के मिलाप से, और दूसरा लफ्ज है करदार में, सफात में बेटा होना। तो एक कॉलर हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं और फिर यहीं से बात को आगे बढ़ाएंगे। बाइबल से इसकी तस्दीक के यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं खुदा का बेटा हूं। जी हमारे साथ कॉलर हैं, इनसे बात करते हैं। जी आपको बराह राज शो फजल रबी में खुश आमदीद कहते हैं, बात कीजिए, आप ऑन एयर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जी बात कीजिए डॉक्टर साहब। मेरा सवाल ये था, आप बता रहे थे कि इस्लामी नुक्ता निगाह से जो है, या जो मुशरकीन थे उनके नुक्ता निगाह से तस्वुर खुदा या खुदा के बेटे का क्या तस्वुर था। मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि मसीही नुक्ता निगाह से मसीही नजरिया क्या है खुदा के बेटे का, खुदा यीशु मसीह किन मायनों में खुदा के बेटे हैं। जी बिल्कुल वही बात कर रहे हैं, अभी आपको जवाब मिल जाता है, बहुत शुक्रिया जी। तो दो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं यूनानी के, एक है मियां बीवी के मिलाप से जो औलाद पैदा होती है, और दूसरा है सफात और करदार में बेटा होना। तो पहले शोज जो किए उसमें इस बात को खोला, और आज भी जो बातें आप तमाम अहबाब के सामने रखी हैं वो यही है कि यीशु मसीह किस तरह से बेटे हैं। अब पहले तो हम ये साबित कर दें कि उन्होंने जब कहा तो किन किन हवालाजात में ये पाया जाता है जहां उन्होंने कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं। तो आइए पहला जो हवाला है वो हम देखते हैं, यूहन्ना की अंजील 10वां बाब। तो तमाम मसीही भी और गैर मसीही जो सुन रहे हैं, ये हवाला जात आपके जहन में होने चाहिए कि कहां मसीह ने कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं। और जो अल्फाज मैंने आपको बताए हैं, तो फिर अभी हम देखते हैं कि यीशु मसीह किन मानों में खुदा के बेटे हैं। पहले भी मैंने अर्ज किया था शायद पहले शो में, लेकिन फिर आज उसको दोहराएंगे। तो पहली आयत देखते हैं, यीशु मसीह ने कहां कहा। मोहम्मद उमर साहब देख लीजिए, आप भी पढ़ लीजिएगा। यीशु ने उन्हें जवाब दिया, क्या तुम्हारी शरीयत में यह नहीं लिखा कि मैंने कहा कि तुम खुदा हो। जबकि उसने उन्हें खुदा कहा, जिनके पास खुदा का कलाम आया और किताब मुकदस का बातल होना मुमकिन नहीं। आया तुम उस शख्स से जिसे बाप ने मुकदस करके दुनिया में भेजा कहते हो कि तू कुफ्र बकता है, इसलिए कि मैंने कहा मैं खुदा का बेटा हूं। आइए एक और आयत देख लेते हैं मरकज की अंजील से। सो मोहम्मद उमर साहब आपकी नजर, आपने ये दावा किया कि मसीह ने कभी नहीं कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं, आइए देखते हैं। और फिर सरदार काहिन ने बीच में खड़े होकर यीशु से पूछा कि तू कुछ जवाब नहीं देता, ये तेरे खिलाफ क्या गवाही देते हैं। मगर वो खामोश ही रहा और कुछ जवाब ना दिया। सरदार काहिन ने उससे फिर सवाल किया और कहा, क्या तू उस तूदा का बेटा मसीह है। यीशु ने कहा, हां मैं हूं, और तुम इब्ने आदम को कादर मुतलिक की दाहिनी तरफ बैठे और आसमान पर बादलों के साथ आते देखोगे। तो दो हवाला जात आपके सामने, यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं खुदा का बेटा हूं। अब हम देखते हैं मसीह खुदावंद के शागिर्दों में से जनाबे यूहन्ना का बयान। जब उन्होंने अंजील तहरीर फरमाई तो देखिए उन्होंने क्या लिखा, और यीशु ने और बहुत से मोजज़े शागिर्दों के सामने दिखाए जो इस किताब में लिखे नहीं गए, लेकिन ये इसलिए लिखे गए कि तुम ईमान लाओ कि यीशु ही खुदा का बेटा मसीह है, और ईमान लाकर उसके नाम से जिंदगी पाओ। अब यहां पर यूहन्ना फरमा रहे हैं, लिख रहे हैं, यीशु ही खुदा का बेटा मसीह है। तो जनाब आपके सामने मोहम्मद उमर साहब, जनाब यूहन्ना शागिर्द, उनका बयान आगे देख लेते हैं। मसीह के शागिर्द जनाब पतरस का बयान, और ये मत्ती की अंजील में है। जब यीशु कैसरिया फिलिपी के इलाके में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। शमाउन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। अब यहां पर जनाब पतरस का बयान है, मोहम्मद उमर साहब आपने कहा मसीह ने नहीं कहा,
बाइबल में से हमने पेश किया, खुदावंद ने फरमाया। और फिर आपका दावा था, शागिर्दों ने नहीं कहा, जनाबे यूहन्ना जनाबे पतरस का बयान आपके सामने, और देख लीजिए पालूस रसूल का बयान आपके सामने। आपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की निस्बत वादा किया था, जो जिस्म के एतबार से तो दाऊद की नस्ल से पैदा हुआ, लेकिन पाकीजगी की रूह के एतबार से मुर्दों में से जी उठने के सबब से कुदरत के साथ खुदा का बेटा ठहरा। अब यहाँ पर बहुत वाज़े तौर पर हम देखते हैं कि तीन लोगों की गवाही आपके सामने है कि किस तरह से यीशु मसीह खुद फरमाते हैं, उसके बाद उनके शागिर्दों ने भी आपके सामने वाज़े तौर पर इस बात को रखा है। अब ये जो अभी कॉलर थे हमारे साथ, इन्होंने भी बात की कि यीशु मसीह किन मानों में खुदा के बेटे हैं, तो दो अल्फाज मैंने आपके सामने रखे थे, एक है मियां बीवी की पैदाइश से पैदा होना और एक है सफात और करदार में बेटे ठहरना। जो पहले बेटे के तसव्वुरात हमने आपके सामने रखे, मुख्तलिफ मानों में लोग लेते थे, बड़े सगीर में भी आज मुख्तलिफ मानों में लिए जाते हैं, तो ये देखना है। एक तो मैं यहाँ पर यह भी बता दूँ कि बहुत से जो उलमा हैं इस वक्त वो कहते हैं, हम जो तकाबली जायज़ा है मज़ाहब का, उनके वो माहिर हैं और वो अक्सर कहते हैं कि जनाब कभी भी यीशु मसीह ने ये नहीं कहा कि मैं खुदा हूँ। तो अगर कोई आलम जो है वो तकाबली मज़ाहब का माहिर है तो उसको ये जानना चाहिए, सोचना चाहिए, समझना चाहिए, मुतालिया करना चाहिए पहले कि यहूदी यीशु मसीह यहूदियों में से थे और यहूदी कभी भी खुदा का नाम अपनी ज़ुबान पर नहीं लाते थे, वो उसको मुकद्दस तरीन समझते थे और जब भी वो खुदा का नाम लिखते थे तो वो जो कलम जिससे जो तहरीर करने वाले थे, लिखने वाले थे, लिख लेते थे यहोवा नाम, तो वो उसको तोड़ देते थे, फिर दोबारा नाम नहीं लिखते थे। तो उस पस मंज़र को देखिए, अगर कोई तकाबली अध्ययन का बहुत बड़ा माहिर है तो मेरी ये दरख्वास्त होगी कि वो पहले ये तो जान लिया करें कि जिस कौम की, जिस मज़हब की और जिस दौर की वो बात कर रहे हैं उसके बारे में ये पता होना चाहिए। और यीशु मसीह को सलीब क्यों दिया गया था, वो कहते थे ये कुफ्र बकता है, ये उर्दू का तर्जमा है, क्यों ये यहूदी कहते थे कि ये अपने आप को खुदा कहता है, ये खुदा का बेटा कहता है, इसीलिए तो उसे मसलूब दिया गया। क्या था उसके ऊपर इल्ज़ाम? और इल्ज़ाम लगाने वाले यहूदी थे, कोई आम लोग नहीं थे, वो उलमा सनहेड्रिन उनका मजहबी अदारा था और इसके अलावा बहुत से उनके उलमा मौजूद थे। तो ये बात हमें जहन में रखनी चाहिए और यीशु मसीह ने बारहा कहा इस बात को। और मैं ये चाहता था कि मैं थोड़ा सा ये आज उन अहबाब के सामने ज़रूर इस बात को रख दूँ ताकि जो यहूदी कल्चर था, यहूदी तरीक़ाकार था खुदा का नाम लेने के ताल्लुक से, खुदा का नाम लिखने के ताल्लुक से, वो लोगों के जहन में होना चाहिए। अब यीशु मसीह जब कह रहे हैं मैं खुदा का बेटा हूँ, यहूदियों से मुखातिब हैं, शागिर्द कह रहे हैं कि तू खुदा का बेटा है, तो इसमें चंद चीज़ें ये याद रखनी चाहिए जो मैंने अर्ज़ किया कि यूनानी लफ्ज़ जो है उसमें यह है करदार और सफात में खुदा का बेटा होना। और जब हम यीशु अल मसीह की बात करते हैं, जब हम उनकी ज़ाते अक़दस की बात करते हैं, तो ना सिर्फ हम खुदावंद यीशु अल मसीह उन्होंने कहा मैं खुदा का बेटा हूँ, ना फ़क्त शागिर्दों ने कहा, बल्कि हम मरकस और मत्ती की अंजील में देखते हैं, मत्ती 3:17 नोट कर लीजिए, 17:5 है और मरकस 1:11 है। अब यहाँ पर आसमान से लिखा है, आसमान से आवाज़ आई, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। फिर दूसरे हवाले में भी है, मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूँ उसकी सुनो। फिर आसमान से आवाज़ आई, तू मेरा प्यारा बेटा है तुझसे मैं खुश हूँ। अब मसीह खुद फरमा रहे हैं, शागिर्दों ने कहा और आसमान से आवाज आई। अब यीशु मसीह क्यों और किस तरह से खुदा के बेटे हैं? अब यह सवाल बहुत अहम था तो मैं फिर अर्ज कर दूं, जो लफ्ज यूनानी का है उसका मतलब है करदार और सफात में बेटा होना। देवी देवताओं के जिस तरह से मलाप का तस्वर पाया जाता था उस तरह से बेटा होना नहीं है,
एक कॉलर हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं, फिर यहीं से बात को आगे बढ़ाएंगे। जी आपको बराए राशो फजल रवि में खुश आमदीद कहते हैं, बात कीजिए, आप ऑन एयर हैं। जी जी बात कीजिए। मैं ये जानना चाहता हूँ कि यहोवा खुदा और अल्लाह दोनों एक ही हैं। दोबारा बोलिए। मेरा मत है यहोवा खुदा और अल्लाह दोनों एक ही हैं। जी बहुत शुक्रिया। इनका सवाल है तसव्वुर अल्लाह और तसव्वुर यहोवा, ये एक ही खुदा का तसव्वुर है या मुख्तलिफ है? जी बहुत शुक्रिया, अभी मैं इसका जवाब देता हूँ, बहुत शुक्रिया। अब यीशु मसीह, कोई और बात तो नहीं करना चाहते आप? सवाल मेरा है, इसका जवाब दे दें। जी बहुत शुक्रिया, अभी जवाब देता हूं मैं, पहले ये बात खत्म कर लूं, अभी मैं इसका जवाब भी आपके सामने रख देता हूं। आसमान से आवाज आई और ये लिखा है, हम जो कुछ कलाम में लिखा है हम उसको मानते हैं, और वो लोग जिनके लिए ये बातें मुबहम हैं खुदा आज खोल रहा है ताकि वो भी उस तरह से मान सकें जिस तरह से हम मसीही मानते हैं। तो आसमान से आवाज आई, अब यीशु मसीह किस तरह से खुदा का बेटा है इसके लिए मैंने पहले भी अर्ज किया था, लेकिन फिर अर्ज कर देता हूं कि वो दाऊद का तख्त जो कि खुदा ने इब्राहिम से वादा किया था कि जो मसाया है वो तेरे खानदान से आएगा, दाऊद के तख्त पर बैठेगा और ये अबदी बादशाहत होगी। तो बादशाहों को खुदा का बेटा पुकारा गया, कहा गया, चूंकि वो दाऊद के तख्त का वारिस है इसलिए उसको बेटा कहा गया है। फिर वो बतौर बादशाह जबूर 2 और उसकी 7वीं आयत, बादशाहों को खुदा का बेटा कहा गया, जैसे पहले प्रोग्राम में अर्ज किया, इस तरह यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और खुदा की फितरत की जब हम बात करते हैं कि खुदा की फितरत में वो खुदा का बेटा है, तो खुदा की जो कुदरत है, खुदा का जो इख्तियार है, वो किस तरह से काम करता है, क्या यीशु मसीह ने इस बात को पूरा किया अपने किरदार से, अपनी सफात से, कि वो खुदा का बेटा है या नहीं है। और ये जो बेटा होने से जब हम बात कर रहे हैं, करदार और सफात में उसको बेटा मानना, वो उस तख्त का वारिस है, वो मसाया है जिसको खुदा ने भेजा है ताकि वो ये बताए कि खुदा का इंसानों के लिए मंसूबा और खुदा के साथ मलाप की राह कौन सी है, ये वाज़े तौर पर हमने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी बताया है। अब यहां पर चंद बातें आपके गोश गुजार करना चाहता हूं कि यीशु मसीह किस तरह से इस टाइटल पर पूरा उतरते हैं। अगर आप अल माईदा और अल इमरान जो सूरतें हैं इनका मुतालिया करें और उसके साथ जो चारों अनाजील हैं, मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना, इनका मुतालिया करें, तो फिर आपको इस बात की समझ आएगी। खुदा, पहली बात, खुदा है जो जिंदगी देता है और जिंदगी लेता है। जब हम जातुल मसीह की बात करते हैं, जब उनकी जमीनी खिदमत की बात करते हैं, जब उनके दावों की बात करते हैं, तो पूरी दुनिया में हमें वो यकता नजर आता है। इसलिए कि ये सिर्फ जिंदगी देना और लेना, ये सिर्फ इख्तियार खुदा के पास है। और जब वो लाजर की कब्र पर पहुंचे तो उन्होंने कहा, ए लाजर निकला, मौत जिंदगी में बदल गई। एक और जगह पर जब वो जा रहे थे तो किसी शख्स की बेटी वफात पा गई, और जब यीशु मसीह उस घर में गए तो उन्होंने कहा उठ, और वो लड़की उसी लम्हे जिंदगी उसमें लौट आई। इसी तरह से और बहुत से मौजजात हमें नजर आते हैं। और ये बड़ी बात, जिंदगी देना, आदम की पदाइश का जिक्र जब हमें बाइबल मुकद्दस में मिलता है, पदाइश की किताब में लिखा है कि मट्टी से खुदा ने आदम के बदन को बनाया, और फिर लिखा है उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका। अल
सूरह अल इमरान और 49, वहां पर लिखा है मसीह की जब सफात की बात की जाती है, उनके करदार और कुदरत और कमालात की बात की जाती है, तो वहां पर इस तरह से है कि वो मट्टी लेते और उससे परिंदे किसी शक्ल बनाते और लिखा उस पर फूंक मारते और वो परिंदा जीती जान हो जाता। यीशु मसीह इसलिए खुदा के बेटे हैं सफात और करदार में कि उन्होंने साबित किया। और जब वो अपनी जाते अकदस की बात करते हैं, लोग इस पर भी एतराज करते हैं, लेकिन चूंकि पढ़ते नहीं इसलिए उनको समझ नहीं आती। और जब कोई शख्स पढ़ लेता है, ईमान की नजरों से देख लेता है, उस पर खुदा का रूह इस मुकाशफे को, इस भेद को जो जातुल मसीह में खुदा ने खोला है, इजाजत देता है खुदा के रूह को, उससे मांगता है, मुल्तजी होता है, ऐ खुदा ये भेद मुझ पर खुल जाए, तो फिर खुल जाता है। और खुदावन यीशु मसीह ने जब अपने शागिर्दों से कह रहे थे कि मुझे अपनी जान देना है दुनिया के कफारा के लिए, तो आपने फरमाया मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और उसे लेने का भी इख्तियार। और तीसरे दिन जब वो मुर्दों में से जी उठे तो आपने फतह का नारा लगाया और कहा, ए मौत तेरा डंग कहां रहा, ए कब्र तेरी फतह कहां रही। और यीशु मसीह को अगर हम खुदा का बेटा कहते हैं तो इसलिए कहते हैं कि वो जिंदगी देने वाला है। और उसने ना सिर्फ ये दावा किया बल्कि उसने साबित कर दिया, और जो कब्र में मुर्दे थे उनको उसने बाहर निकाला, जो मर चुके थे उनको उन्होंने जिंदा किया। और इस बात को बहुत बेहतर तौर से साबित कर दिया कि उसकी जात के अलावा कोई जात हमें पूरे अध्ययन में नजर नहीं आती जो इस तरह से मुर्दों को जिंदा करे कि ए लाजर मैं तुझसे कहता हूं निकला, और मुर्दा निकला है। लड़की से उसने कहा उठ, और जिंदगी लौट आई। और जब वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा तो पूरी कायनात के सामने उसने इस बात को साबित कर दिया कि मैं इसलिए आया हूं कि तुम जिंदगी पाओ और कसर से पाओ। और आज पूरी दुनिया को बता देना चाहता हूं कि पूरी दुनिया में तमाम लोग जो आए उनकी तारीख पैदाइश है और तारीख वफात है, लेकिन आज अगर कोई शख्स देखना चाहता है यीशु मसीह के दावों को, उसका यह दावा कि मैं बाप में से निकला हूं, मैं खुदाए मुजस्सम हूं, अगर कोई देखना चाहता है, अगर कोई जानना चाहता है, अगर कोई परखना चाहता है, तो यीशु मसीह नासरी की कब्र आज भी यरूशलेम शहर में खाली है और ये पूरी दुनिया को बता रही है। उसका वादा था, देख मैं मर गया था, उसने कहा यूहन्ना से जिंदा हूं और अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा, जहां मैं हूं वहां मेरे मानने वाला भी होगा। मसीहों के पास ये तस्वीर वाज़े, यीशु मसीह खुदा का बेटा, चूंकि वो जिंदगी देता है। और अगर कोई और जिंदगी देता है तो जरूर ढूंढिए और साबित कीजिए जिस तरह से यीशु मसीह ने साबित किया है, फिर वो खुदा का बेटा है। शैतान पर यीशु मसीह की फतह और इख्तियार। यीशु मसीह ने शैतान पर, बदी की कुव्वतों पर फतह पाई और सब उसके इख्तियार के नीचे हैं। इसलिए उसने अपने शागिर्दों से कहा था, देखो मैं तुमको इख्तियार देता हूं, जाओ और सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ और तुमको किसी चीज से जरर नहीं पहुंचेगा। यीशु का इख्तियार, खुदा का बेटा इसीलिए जाहिर हुआ था कि उसने अबलीस के कामों को मिटा दिया, उसने अबलीस को तबाह कर दिया, उससे जो कानूनी इख्तियार था वो सारा छीन लिया है। इसलिए वो अपने शागिर्दों को कहता है कि जाओ। और आज पूरी दुनिया में यीशु मसीह के सामने जब बदरू गिरफ्ता को लाया गया, जब उनके सामने अबलीस आया आजमाइश के वक्त, तो यीशु मसीह ने कहा ए अबलीस मुझसे दूर हो, और वो उसकी हुजूरी में ठहर नहीं सका। और जब बदी की कुव्वतें, बदरू गिरफ्ता लोग उसके सामने लाए गए, तो उसने फौरन उन बदनों
को आजाद कर दिया अबलीस की कैद से, और ये इख्तियार खुदा का है। अबलीस पर गलबा और इख्तियार सिर्फ खुदा का है। और अगर आप इस्लाम की तालीम को मानते हैं, और यह बात आपको समझ नहीं आ रही जो मैं अभी बयान कर रहा हूं बाइबल की, तो अहदीस को पढ़ लीजिए। अहदीस में वाज तौर पर लिखा है सिर्फ दो हस्तियां हैं, पढ़ लीजिए आप, सिर्फ दो हस्तियां हैं जिनको शैतान छू नहीं सका। खुदा के बाद दो हस्तियां अहदीस में वाज़े मुस्तनद सही अहदीस में, एक मुकद्दसा मरियम और दूसरी हस्ती का नाम यीशु मसीह। शैतान की जुर्रत नहीं है, क्यों? इसलिए कि शैतान सिर्फ खुदा को नहीं छू सकता। जब यीशु मसीह को वो छू नहीं सका, तो इसमें हमारे लिए एक निशानी है, पैगाम है, सबक है। यीशु मसीह का इख्तियार, उसने अबलीस को शिकस्त दी और फतह पाई, और उस पर मुकम्मल इख्तियार रखता है। और उसने अपने शागिर्दों को भी ये इख्तियार दिया, और आज पूरी दुनिया में मसीही, कोई पढ़ा लिखा है या अनपढ़ है, जो मसीह का सच्चा शागिर्द है, वो यीशु के नाम से पूरी दुनिया में बदरूहों को निकालते हैं। और ये इख्तियार सिर्फ खुदा के पास, और खुदा ने, जब खुदा मुजस्सम होकर यीशु मसीह बनकर आया, खुदा बेटा बनकर आया, तो इस इख्तियार को हमने वाज़े तौर पर देखा। और आज पूरी दुनिया में, क्योंकि ये यीशु मसीह का इख्तियार है, खुदा का इख्तियार हमेशा से हमेशा तक, उस दौर में भी था, आज भी है और हमेशा तक रहेगा, क्योंकि यीशु मसीह खुदा है, वो खुदा का बेटा है। अबलीस पर उसका इख्तियार। फिर हम देखते हैं यीशु मसीह का इस कायनात पर, कायनात में जो कुदरत, उस पर इख्तियार। जब यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ कश्ती में थे, तूफान आ गया, हवाएं चलने लगी, पानी की लहरें उठने लगी, और यीशु मसीह ने पानी को थमा दिया, हवाओं को रोक दिया, और शागिर्द ये कह उठे कि ये कैसा शख्स है, हवा और पानी इसका हुक्म मानते हैं, ये इख्तियार सिर्फ खुदा का है। और बाप से मुराद यह है कि जो सरबराह है, और बेटा जो उस सरबराह के इख्तियार में चले। अगर आप बाप और बेटे के तस्वर को कदीमी अध्ययन में देखें, आज के अध्ययन में भी देख लें, आज के दौर में भी देख लें, तो बाप सरबराह है, और फिर जो बेटा है वो भी वही करता है जो बाप ने उसे इख्तियार दिया हुआ है। और यहां पर आज मैं यह भी बात बताता चलूं साथ साथ, कि अगर आप किसी जानवर को लेते हैं, परिंदे को लेते हैं, कौवे का बच्चा कौवा, गधे का बच्चा गधा, बंदर का बच्चा बंदर, इंसान का बच्चा इंसान, रूह का बेटा रूह। और कुरान में उसे यह पुकारा गया है कि यीशु मसीह रूह अल्लाह है, वो खुदा का रूह है, और जो खुदा कर सकता है, जब मुकल्लमा मुजस्सम होकर इस जमीन पर आता है, तो पूरी कायनात उसके इख्तियार के नीचे है, और यह उसके खुदा के बेटे होने पर दलील है, कुदरत पर उसका इख्तियार है। और यह इख्तियार सिर्फ खुदा का है। हमारे पास वक्त थोड़ा है, दीगर जो यीशु मसीह की ज़ात अक़दस में खुदाई खूबियां हैं, वो इसलिए हैं कि वो मुजस्सम खुदा है, और बाप का इख्तियार उसके पास जब वो बेटा बनकर आता है। और दुनिया में आप मुतालिया कर लीजिए, यीशु मसीह ने जो खुदा कर सकता है वही बेटा कर सकता है, इसलिए हम उसे खुदा का बेटा मानते हैं। अब भाई ने यह सवाल किया कि अल्लाह और यहोवा खुदा क्या फर्क है, तो मैं बड़ी हलीमी के साथ, मोहतरम आपकी खिदमत में ये अर्ज करना चाहता हूं, आप सीरत की कुतुब पढ़िए और अनाजील पढ़िए, कुरान पढ़िए, तफसीर पढ़िए, खास तौर पर सैयद मोहम्मद कासिम
ان کا جو اسلامی انسائکلوپیڈیا ہے اس میں لفظ اللہ، میں اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا، میں آپ کو صرف ریفرنس بکس بتا رہا ہوں، ان میں آپ مطالعہ کیجیے۔ اور کسی بھی مذہب میں جب ہم بات کرتے ہیں تصور خدا کی، تو اکثر جب ادیان ہیں ان میں یہ پایا جاتا ہے کہ جو بھی مذہب خدا تعالیٰ کا اعلیٰ ترین تصور پیش کرتا ہے وہی مذہب سب سے بڑا ہے۔ تو جب آپ نے یہوا کی بات کی اور اللہ کی بات کی، تو دو تین باتیں جلدی سے عرض کروں گا کہ جب آپ تصور اللہ کی بات کرتے ہیں تو پہلی بات یہ دیکھیے کہ وہ تصور پایا کہاں جاتا تھا۔ جب آپ یہوا کی بات کرتے ہیں تو یہ تصور پایا کہاں جاتا تھا اور ماننے والے کون تھے؟ تو پہلی بات، تصور اللہ جو عرب کے قبائل تھے، کعبہ جو عبادت کا مرکز تھا وہاں پر تصور اللہ موجود تھا۔ اور میں آپ سے درخواست کروں گا سیرت کی کتب میں آپ پڑھیے گا کہ اسلام کی جلیل القدر ہستی، اسلام کے آخری پیغمبر جناب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ کے دادا، جب وہ انہوں نے جب قربانی کا وعدہ کیا تھا کہ جب ان کے ذکر ملتا ہے کہ کچھ انہوں نے منت مانی ہوئی تھی، وہ منت پوری ہو گئی، تو جب قربانیوں کے لیے پوچھنے کے لیے وہ گئے کہ اب منت پوری کرنی ہے، تو اس کا ذکر ہے سیرت کی تمام کتب میں۔ تو میں آپ سے درخواست صرف یہ کروں گا بڑی حلیمی کے ساتھ کہ آپ وہ دیکھیے کہ جب وہ جاتے ہیں تو وہ کہاں گئے، اور جو رہنمائی ہے سیرت کی کتب میں ہے، آپ اس کا مطالعہ کیجئے۔ اور پھر اگر آپ یہوا کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ توریت اور اناجیل کا مطالعہ کیجئے۔ اب یہاں پر آپ کو جو تصورات ہیں ان میں آپ نے موازنہ کیا کرنا ہے، تحقیق کیا کرنی ہے، وہ میں عرض کر دینا چاہتا ہوں، اور پھر آپ اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے جس نتیجے پر آپ کو پہنچنا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کو خدا کی صفات اور کردار دونوں خداؤں میں ملے گا، وہی آپ کا جواب ہوگا۔ تو دونوں کی صفات اور کردار کا خود مطالعہ کیجئے، اور جیسے میں نے عرض کیا کہ تصور جو عرب کے قبیلے تھے، مرکز کعبہ تھا، وہاں پر 360 بت اور دیگر دیوی دیوتاؤں کی پرستش کرنے والے، یہوا خدا کی پرستش کرنے والے یہودی اور مسیحی، تو آپ ان دونوں کا جب مطالعہ کریں گے تو تصویر آپ پر واضح ہو جائے گی، اور پھر آپ جان جائیں گے۔ اور جو میں نے عرض کیا ہے آپ کو، جو واقعہ میں نے عرض کیا ہے، جب وہ جاتے ہیں کہاں جاتے ہیں، پجاری کیا کرتا ہے، کس خدا سے دعا کی جاتی ہے، آپ جانیں گے، برکت پائیں گے۔ آج کے شو کا وقت ختم ہو گیا، کوئی سوال ہو ضرور بھیجئے، اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت چاہتے ہیں، آپ کا میزبان دانیال۔